डिश वॉशर का आप लोगों ने बहुत ज़्यादा बोला था कि दीदी आप इसका रिव्यू दीजिए, आपने कहाँ से कैसे क्या लिया हुआ था। तो हमने ऑनलाइन इसको परचेज किया था और ये हमारा 4 पर्सन के बर्तन धोने की जितनी इसकी वो है कैपेसिटी, और बर्तन बहुत अच्छा धुलता है। कंपनी की हम बात करें तो ये है फेवर कंपनी है कोई ऐसे, तो उस कंपनी का मैंने लिया है। और प्राइस की हम बात करें तो 28,000 समथिंग था, क्योंकि उस समय ऑफर चल रहा था तो हम लोगों ने उसी में ले लिया था। और अच्छे बर्तन धुलते हैं, साफ धुलते हैं, और इसका जो लिक्विड होता है यानी कि इसका डिटर्जेंट वगैरह सब अलग रहता है, जो हम लोग विम बार यूज़ करते हैं वो नहीं यूज़ होता है। और बस कुछ बर्तन इसमें हम नहीं धो सकते हैं, जैसे कि जो बहुत हार्ड प्लास्टिक वाले बर्तन होते हैं वो टूट जाते हैं, क्रैक हो जाते हैं। बाकी आप नॉर्मल सभी बर्तन अपने इसमें छन्नी है, किचन के डिब्बे हैं प्लास्टिक वाले, और भी सब बर्तन आप धोएं। लकड़ी और एल्युमिनियम के बर्तन धोने के लिए मना होता है कि मतलब बर्तन खराब हो जाते हैं, बस छोटी सी बात में आपको समझाना चाहेंगे। वैसे इसका जो रिजल्ट है बहुत अच्छा है। और टाइमिंग की हम बात करें, बिजली खर्च की हम बात करें कि कितना बिजली खर्च होता है, कितने समय में धुलता है, तो देखिए जितनी जल्दी समय के लिए, जैसे मान लीजिए आप चाहें आधे घंटे में तो धुल जाएगा बर्तन, लेकिन थोड़ा ज़्यादा बिजली खर्चा होती है। और यदि आप लंबे समय की यानी 3.5 घंटे की टाइमिंग पर आप लगा दीजिए, रात में सोते समय सारे बर्तन डालकर आप सो जाइए, सुबह आराम से आपको धुले सूखे बर्तन मिलते हैं और आपकी बिजली भी कम खर्चा होती है। तो इसी तरह हम लोग करते हैं, हम लोग दिन भर के बर्तन इसमें डाल के आराम से रात को एक साथ ही धो लेते हैं। और जैसे थोड़े बर्तन रहते हैं तब नहीं धोते हैं, 2-4 जो भी रहता है हल्का फुल्का तो वो फिर धो लेते हैं। जैसे लोहे की कढ़ाई और लोहे के तवा वगैरह नहीं धुलता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि ये डिश वॉशर के प्राइस, कंपनी और क्या इसकी कैपेसिटी है ना। बाकी ये मेरे हिसाब से तो अच्छा है, लेना चाहिए।